Understood, understood. Okay, yeah. So what we were saying was, so manually we will just tilt the thing, that cell, just tilt it like this and drag it up. Like if I tilt through, when I tilt it, it doesn't okay. So this is, let's say this much, I'll tilt it this way. Okay. And now if I play the simulation, okay. Can you see it's creating the fold? See, and when I'm happy, I'll just hit the pause button or the stop button. Now you have the batch fold and all. Okay. I'll just apply a new material and I'll just change the color. Okay. Differentiate, oh yeah. So now we have the folds and all. Depends upon how much fold you need. Just tilt that object. Okay. So let's say mujhe aur bhi chahiye, and just tilt it and make sure you do not penetrate this object like this. Okay. So you need to pull it up so that it doesn't penetrate. Okay. And this is what we have. And if we hit the play button and keep waiting, then it will just again go back to its natural shape automatically. Aa raha hai bahar. Not bad. Yahan pe bhi reh sakta hai, why not? Thoda bahar gaya hua niche. Yeah. Okay, this is nice. Anyway, so let's say I even though it's just for demo purpose, fabric ka, okay. Let's say we want to texture it, and this is in a situation जहाँ पे हमें camera projection करना पड़ेगा, because this is neither Z neither Y nor X. So I'll just look through my camera जहाँ पे मुझे सबसे अच्छा view दिख रहा हो उसका proper तरीके से, and I'll go to my UV that I can find in the modeling tab. I'll go to my UV and I'll open my planar projection, that is camera, and up and don't uncheck these boxes, okay? Let them be there. These are the basic the default options. Let's check on. Okay, apply, close. So now if I go to my UV editor, which I can find it over here also, I'll go to my UV editor and you can see that, yeah, this has been applied, UV has been applied, and also the checker is coming out nice. Okay, proper checkers are right. Now let's say I want to apply, and I'll go to my Lambert. This is the material that I have here. Now this is the default material, okay? Lambert 1. Do not apply material over here, but in this case I will, because baki ke jo do mere objects hai film mein, un dono mein maine new material apply kiya hai, so doesn't matter agar main original material ko yahan pe kar sakte. But if you have other objects in your scene that is sharing the same material, then if you do anything to this material, it will just update in all those objects. So I'll just go there and I'll hit my file button and okay, we need to download a texture. I'll just share my screen. Go here. Texture. This is the same website that we were using for fabric. And if you go to fabric, that's all this fabric. Copy that here, and also seamless. When you click on it, now it will show you seamless. Yes, see. If it's not seamless, then it won't show you. Let's say ये देखो 8K का है, but it's not seamless. Okay. This is what चलो ये काम करते हैं. Click करते हैं. Let's see. So in folder, okay. To my desktop, and now this is the one open. Okay, so now this has been applied.
टेक्सचर इन आवर व्यूपोर्ट प्रेस 6 ऑन योर कीबोर्ड, ठीक है, वाई के ऊपर जो 6 बटन है उसको प्रेस करो तो ये यहाँ पे दिखाएगा, ठीक है। ऑल्सो अब जब हमने इसका अप्लाई कर दिया, गो टू लैम्ब्रस एंड इसके अंदर जाओ, नाउ यहाँ पे जाके प्लेस टू डी टेक्सचर, रिमेंबर यस्टरडे आई शोड यू, यहाँ पे जाके वी कैन रिपीट द यूवी, ठीक है। सेम दिस इज अ सीमलेस टेक्सचर तो हम आराम से इसको रिपीट कर सकते हैं, लेट्स से 2x2 से 2x2 नाउ, एंड पता भी नहीं चल रहा है कहाँ पे वो रिपीट हो रहा है, ठीक है, बिकॉज दिस इज अ सीमलेस टेक्सचर। Now if I play it, the texture doesn't get any distortion or anything. It's exactly behaving how it should. Okay. This is what we have. Oh, it's updating here. That's why. Okay. We need to delete the history and then we have to do the movie thing again. It should not have updated like this, but it's updating. As you can see that we are having this sort of distortions over here. Okay, anyway, so one thing at a time. So now you know how कैसे करके fabric किस तरीके से हम कर सकते हैं, ठीक है? We will move on to a complex model now, जहाँ पे जाके हम ये UVs को set करेंगे, then you will know कि इसको भी किस तरीके से हम unfold कर सकते हैं all the UVs, ठीक है? So for the time being, सर इसको हम लोग मैन्युअली कर सकते हैं? हाँ हाँ मैन्युअली कर सकते हैं, ये अभी मैं वही दिखाऊंगा, ठीक है। फॉर द टाइम बीइंग जस्ट नो कि इस तरीके से हम इसको अप्लाई कर सकते हैं क्लोथ वगैरह, ठीक है। ओके नाउ एंड इसके बाद भी अगर तुमको कुछ कुछ जगह में ज्यादा करना हो देन व्हाट यू कैन डू जस्ट गो टू एडिट डिलीट बाय टाइप हिस्ट्री व्हिच विल रिमूव द क्लोथ एंड ऑल एंड देन यू कैन कम बैक टू योर वर्टिसेस एंड सिलेक्ट योर वर्टिसेस, टर्न ऑन योर सॉफ्ट सिलेक्शन, ठीक है, सब सिलेक्शन का इंस्टेंस बढ़ाओ एंड देन फिर यू कैन जस्ट स्टार्ट योर मॉडलिंग प्रोसेस। मे बी इसको मुझे थोड़ा और सामने लेना था, ओके, इस तरह से आई कैन जस्ट कम एंड एडिट इट। तो एक बेसिक फैब्रिक का स्ट्रक्चर उसमें बना लो, देन उसके बाद अपने हिसाब से खुद से इसको मैनिपुलेट करो। जैसे ये ज्यादा ऊपर है तो इसको मुझे थोड़ा सा नीचे लाना हो, ओके एनीवे सो लेट्स मूव ऑन टू आवर नेक्स्ट एग्जांपल दैट इज फाइल मेकिंग डोंट से फाइल Okay, so this is the airdrop package from PUBG game, okay. Okay, so now if you see ये जो apply किया हुआ है ऊपर में जो plastic sheet है इसका, this is again you, with the help of the cloth modifier only. इसको पहले इसके ऊपर रखा and then फिर manually इसको model किया. If I press the 3 button, you can see this is in the front view. This is how it looks. एंड देन फिर इसमें मैन्युअली कट लगाया गया ताकि इसमें इस तरीके से कट लगे, ठीक है, इस तरीके से कट। एंड दिस आर ऑल अगेन जस्ट प्योर मॉडलिंग, एग्जैक्टली व्हाट क्या किया इसी में से हमने फेस सेलेक्ट किया एंड फेस को हमने एक्सट्रैक्ट करके कॉपी करके ये बेल्ट क्रिएट कर लिया इसके ऊपर ताकि एग्जैक्टली उसी के फ्लो में हो जाए, ठीक है, ठीक जैसे जैसे इसका फ्लो है ना वैसे वैसे उसी फ्लो में ले भी जाए, ओके।
ओके सो दिस इज व्हाट वी हैव नाउ एंड एज यू कैन सी जब मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ एंड आई विल गो टू माय वी एडिटिंग यू कैन सी द ईवीज आर कम्प्लीटली मेस्ड अप कहीं पे रेक्टेंगुलर शेप का है कहीं पे स्क्वायर शेप का है एंड कहीं पे कुछ जैसे अजीब सा डिस्टॉर्शन भी हो रहा है ठीक है यहाँ पे तो अजीब सा ही है ठीक है सो ऑल दिस थिंग्स विल रिजल्ट इन डिस्टॉर्टिंग योर इमेज और योर टेक्सचर जो भी तुम इसमें अप्लाई करोगे सो लेट्स जस्ट ट्राई असाइन मी मटेरियल आई विल जस्ट अप्लाई योर मटेरियल नंबर एंड इफ आई अप्लाई इमेज ऑफ माय इमेज लेट्स से अभी जो डाउनलोड किया था वही अप्लाई कर देते हैं If I press 6 in my keyboard, and you can see, at first it will look like, oh, it's looking nice. But, if you closely check it, here you can see the scheme. See? Because here Maya automatically is the scheme creating. Okay? So, select karo to checker dekhega because here our checker box on. Hai. So, if you don't see it, then off it. So, you won't see it. But, I suggest that checker box on so that you can see checker kya size ka hai. एंड व्यूपोर्ट में अगर चेकर नहीं दिखना है तो जस्ट डी सिलेक्ट द ऑब्जेक्ट एंड देन यू जस्ट व्यू द ऑब्जेक्ट ठीक है ओके एनीवे सो यहाँ पे देखो सीम है यहाँ पे आते आते यहाँ पे डिसकंटिन्यू हो गया नीचे से अलग ही कुछ चालू हो रहा है ठीक है तो दिस इज व्हाट आई मीन बाय सीम यहाँ पे भी सीम होगा ना वहाँ पे ये अलग से शुरू होगा ठीक है समटाइम्स इट्स नेचुरल लाइक शर्ट में जहाँ पे स्लीव चालू होता है वहाँ पे थोड़ा सा हल्का सा ऑफसेट होता ही है कितना भी अच्छे से वो मैच कर ले उसको तो इन दोस प्लेसेस इट्स गुड बट यहाँ पे वी डोंट नीड दिस सेम बिकॉज सिविल क्लब में कभी ऐसा नहीं होता है कि यहाँ पे एक स्टिचिंग है वो कम्प्लीटली एक यूनिट होता है पूरा ठीक है तो इसलिए हमें इसको कंटिन्यूटी में लेके आना पड़ेगा ठीक है एंड ऑल्सो वी नीड टू एडजस्ट दिस वियर्ड स्ट्रेचिंग थिंग जहाँ पे भी स्ट्रेचेस हो रहा है ठीक है एज यू कैन सी ये रेक्टेंगल का साइज काफ़ी छोटा है जबकि इसका काफ़ी बड़ा है यहाँ से जाके अंदर तक पहुंच रही है यहाँ पे पहुंच ठीक है सो यू नीड टू एडजस्ट दिस इशू ठीक है ऑल्सो इसका भी देखोगे किस तरीके से डिस्टॉर्टेड किया हुआ है सारा बिकॉज जैसे जैसे हम शेप्स को मैनिपुलेट दिस इज सिंपल सिंपली अ प्लेन ओनली ठीक है इस प्लेन को इस तरीके से एजेस डाल के हमने मैनिपुलेट किया हुआ है ठीक है जिसकी वजह से जो इसका जो डिफॉल्ट यूजी सेट था वो खराब हो गया एंड Maya cannot identify the object anymore, the basic object. So that's why it's just giving us this sort of effect. Anyways, I'll just break the connection and get rid of the texture. Okay. So now let's start our UV thing. Right now you know theoretically that we have the cylindrical planar and spherical planar सबसे ज़्यादा use होता है because हम किसी भी angle से हम देख के अब यहाँ पे प्रोजेक्ट करके देन वी कम टू आवर यूवी एडिटर एंड देन वी वर्क ओपन द ऑब्जेक्ट ओके सो नाउ लेट्स डिस्कवर द यूवी टूलकिट जहाँ पे इतने सारे ऑप्शन वगैरह है जिससे कैसे क्या होता है ओके सो विल स्टार्ट विद समथिंग सिंपल लेट्स से इससे शुरू करते हैं नीचे वाले ऑब्जेक्ट से ठीक है आई विल जस्ट आइसोलेट दिस ऑब्जेक्ट ताकि बाकी ऑब्जेक्ट हमें डिस्टर्ब ना करें ऊपर से देखो ऊपर वाला पार्ट काफी अच्छा आ रहा है बिकॉज वो माया ने ऑटोमेटिकली यहाँ पे डिटेक्ट किया हुआ है सिंस इट्स अ बॉक्स तो अभी भी माया उसको थोड़ा बहुत डिटेक्ट कर रहा है बिकॉज उसमें ज्यादा कुछ चेंजेस नहीं किया जस्ट ये एक्सक्लूजन किया हुआ है यहाँ पे एक्सक्लूज कर सकते हैं बट एनी वेज द चेकर पैटर्न्स आर नॉट मैचिंग प्रॉपरली ओके सो वी नीड टू मैच इट अप सो आई विल जस्ट स्विच ऑन माय चेकर व्यू गो टू माय फेसेस टर्न ऑफ माय Smooth selection, soft selection on the just select these faces. Also this one, नीचे का भी because दोनों same axis में दोनों same axis share करते हैं तो अलग अलग करने का मतलब नहीं है दोनों को साथ में ही कर देते हैं ठीक है एंड आई रिपोर्ट में UV planar mapping ठीक है इससे पहले ना एक extra duplicate बना के रख लेता हूँ control D ताकि हम बाद में compare कर सकें ठीक है face I'll select both of these faces and I'll go to my y-axis because ये y-axis में है, okay? ये भी and each other. And then I'll just apply. जैसे हमने apply किया C, ये उसमें से हट किया के 0 to 1 box में पूरा proper तरीके से fit हो, okay? इसको हम बाहर निकाल लेते हैं. Select करके बाहर निकाल लेते हैं.
how do you select things? इसमें जाओ UV shell and you can select your UV shell and you can just go. Now see, हमारे पास दो दो है, दो दो क्यूब है, क्योंकि एक ऊपर का सर्फेस है, एक नीचे का सर्फेस है, दोनों ओवरलैप कर रहे हैं बिकॉज दोनों को हमने सेम टाइम पे यूवी फिक्स किया, ठीक है, बट दोनों एक ही जगह में मत रखना, दोनों अलग अलग रखना है हमें, ठीक है. दिस इज द अपर पार्ट, यहाँ पे रखते हैं, एंड दिस इज द लोअर पार्ट, ठीक है. जीरो टू वन स्केच के मैं बाहर आ चुका हूँ, यहाँ पे मैं काम करूंगा, एंड फाइनली जब मुझे एक्सपोर्ट करना होगा देन आई विल बी बैक अगेन टू माई जीरो टू वन स्केच, ठीक है. यहाँ पे आके मैं इसको पैक कर दूंगा एंड देन फिर आई एक्सपोर्ट इट टू अदर सॉफ्टवेयर और व्हाटएवर. एनीवे, तो इसके साथ अभी मुझे इसको फिट करना है, ये चारों तरफ से, ठीक है. तो लेट्स डील विद द इजियर पार्ट फर्स्ट. मैं ये वाला सिलेक्ट कर लेता हूँ एंड ये वाला सिलेक्ट कर लेता हूँ, जिससे कौन से एक्सिस में है, ये जेड एक्सिस में, ठीक, ये भी एनिमेशन. तो दोनों को सिलेक्ट करके आई जस्ट टेक एन यूवी प्लानर मैपिंग जी एक्सिस एंड अप्लाई. नाउ ये यहाँ पे अप्लाई हो गया है, ठीक है. ऑलरेडी सिलेक्टेड है, डिसलेक्ट कर दोगे तो वापस से सिलेक्ट करना पड़ेगा. तो जो सिलेक्टेड होता है पहले से उसी को डायरेक्टली मूव करके हम लेके जा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है. तो एनी वे आई विल जस्ट ड्रैग देम हियर, यहाँ पे लेके आता हूँ मैं. एंड सिंस वी हैव टू फेसेस दोनों साइड का, तो ऑब्वियसली यहाँ पे ओवरलैपिंग हो रहा है, जो कि हमें कैसे पता चलेगा. आई विल गो टू माई यूवी शेल एंड आई सिलेक्ट माई यूवी शेल एंड ड्रैग इट आउट. तो यहाँ पे ये दोनों मेरे आगे, देखो यहाँ पे मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ, तो यहाँ पे सिलेक्ट हो रहा है रिपोर्ट में, दैट्स हाउ यू नो कि कौन सा साइड है. एनी वे, सो डील विद दिस साइड ऑल्सो. सो आई विल जस्ट गो टू माय स्पेस नॉट यूवी, ओके. यहाँ पे अगर यूवी शेल सिलेक्ट रहेगा तो इस तरीके से वो पूरा यूवी सिलेक्ट करेगा, यूवी शेल को सिलेक्ट करेगा जो बचा वाला एरिया है, पूरा पूरा. सो वी नीड टू गो टू आवर स्पेस, स्पेस सिलेक्ट करते हैं, बाहर का पूरा फ्लैट जो सर्फेस है ना उसको सिलेक्ट कर लेता हूँ. अंदर का एनीवेज मैच नहीं होगा बिकॉज अंदर का दूसरे एक्सिस में, तो वो सिलेक्ट करने का कोई मतलब नहीं है. जस्ट सिलेक्ट फ्लैट स्पेस, जैसे पूरा का पूरा सिलेक्ट करना, ओके डन. सेम दिस साइड शिफ्ट सिलेक्ट करके आई एम जस्ट मेकिंग माई मल्टीपल सिलेक्शन, ओके. And this time I need to project it on the x-axis, okay? I'll go to UV, planar mapping, x-axis, and apply. Here. So this is what we have now. I'll just drag them out, okay? And go to my UV shell, select one of the UV shell, and I'll just drag. Now when we are in UV shell, हम ये सिलेक्ट करके हम ड्रैग करना हम फेस में भी कर सकते हैं, बट फेस कैसे काम करता है, एक सिंगल फेस सिलेक्ट करेगा, तो या तो हमें पूरा ड्रैग करके सिलेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है. बट यूविशल क्या होता है, जहां तक हमने सिलेक्ट किया हुआ था फेस, तो वो एंटायर यूनिट को वो सिलेक्ट करेगा जिसको वो पूरा यूवी शेल जैसा डिटेक्ट कर रहा है, ठीक है. तो यूवी शेल से सिलेक्ट करना ज्यादा आसान होता है हमारे यहाँ, ओके. एनीवे, नाउ व्हाट आई नीड टू डू इज आई नीड टू get rid of the seam as much as possible, ठीक है. What do you mean by that? अभी मैं अगर इसमें checker on करूंगा, now you can see कि the checkers are coming out really nice, हर side से कोई distortion नहीं है and same size भी maintain कर रहा है वो, कहीं पे बड़ा कहीं पे छोटा ऐसा नहीं है. But अगर मैं यहाँ पे सामने जा रहा हूँ, you can see कि यहाँ पे seam है, क्योंकि यहाँ पे cut हो रहा है वो, and वो अलग से shell हमने निकाला हुआ है उसका, जिसकी वजह से वो continue नहीं हो रहा है यहाँ. तो अगर मुझे इसको कंटिन्यू करना है तो आई विल हैव टू स्टिच इट हियर, ठीक है. तो कैसे करके हम स्टिच करेंगे, लेट्स फाइंड आउट कि कौन सा एज किसका है पहले. तो अगर मैं इसका एज सिलेक्ट कर रहा हूँ, दिस इज द एज दैट वी हैव, दैट मींस ये जो पूरा जो एज का जो लाइन है, दैट इज दिस वन शेयरिंग द सेम एज, ओके. तो हमें पता चल गया ये वाला है, तो आई विल जस्ट सिलेक्ट माय यूवी शेल एंड मैं इसको सामने लेके आता हूँ यहाँ पे, एंड इसको मैं रोटेट करके रखूंगा अपने साइड से. रोटेट करने का आसान तरीका ये है, यहाँ पे हमारे पास ट्रांसफॉर्म मिलेगा था आपको, ठीक है. ट्रांसफॉर्म में जाओ एंड दिस इज द रोटेट वी हैव, ठीक है. तो डायरेक्टली इसमें क्लिक करो, जो सीधा इस तरीके से रोटेट हो जाएगा. तो मैं जितना हो सकता है सामने लगा रखता हूँ ताकि मैं आया आसानी से इसको डिटेक्ट कर सके. नाउ इफ आई गो टू माय एज, सी दिस आर द कॉरेस्पॉन्डिंग एजेस जिसके साथ हमें स्टिचिंग करना है, ठीक है. सिमिलरली इधर का भी फाइंड कर लेते हैं. हाँ, इधर वाला ये वाला है, राइट. विशल में जाओ, सिलेक्ट करो एंड इसको लगे रखता हूँ अगेन,
ये वाला इधर वाला है, वी शैल आई विल जस्ट रोटेट दिस वन एंड इसको लेकर उसको यहाँ पे अगेन जस्ट कंफर्म ये वाला इज इधर है, ठीक है ओके फाइन। फाइनली ये वाला सेलेक्ट करते हैं, इसके ऊपर का है तो आई विल जस्ट गो टू माय यूवी शेल, उसको रोटेट कर देते हैं एंड यहाँ पे लाते हैं, वो 90 डिग्री में रोटेट कर रहा है, ठीक है। तो अगर दो बार रोटेट करना है तो दो बार क्लिक करना। ओके नाउ हम सब में आ गए यहाँ पे, नाउ इट्स जस्ट दैट वी नीड टू स्टिच देम टुगेदर, ठीक है। सो आई विल जस्ट सिलेक्ट एजेस, हमें दोनों सेट के सिलेक्ट करने की जरूरत नहीं, किसी भी एक सेट का सिलेक्ट करके दूसरा भी सिलेक्ट कर, बिकॉज दोज आर कॉमन एजेस जो कि शेयर कर रहे हैं, ठीक है। सिलेक्ट किया, ठीक है, एंड यहाँ पे कट एंड क्यू का ऑप्शन आएगा सी, यहाँ पे अगर नहीं दिख रहा है वो मूव वाला, यहाँ पे कहीं पे ढूंढना पड़ेगा, थोड़ा सा ढूंढोगे तो मिल जाएगा। शॉर्टकट इज शिफ्ट के साथ राइट क्लिक करोगे, होल्ड शिफ्ट एंड राइट क्लिक, यहाँ पे आपको मिल जाएगा मूव एंड क्यू एजेस, ओके जस्ट क्लिक, तो ये अपना मूव हो गया है। Now you can see, देखो कंटिन्यूटी में आ गया ना, पहले जो कंटिन्यूटी में नहीं था, now it's in a continuity. Okay, so that's how you remove the scene. Okay, इसका भी कर लेते हैं सर, सिलेक्ट करते हैं एंड मूव एंड सी एजेस, ओके इसका भी कंटिन्यूटी में आ गया, सिमिलरली इसका भी सिलेक्ट कर लेते हैं, इसका देखो कुछ अलग ही हो रहा है, सिलेक्ट इधर कर रहा हूँ वो इधर सिलेक्ट हो रहा है, दैट मीन्स हमारा जो ये जो है फ्लिप हो चुका है, तो पहले इसको फ्लिप करते हैं, ओके ये उल्टा हो रहा है, देखिए हाँ यहाँ पे सबसे पहला वाला जो आइकन है ना, दैट इज ओनली वायर फ्रेम, जिसमें ना तुमको सिर्फ वायर फ्रेम दिखेगा, ओके इसके नेक्स्ट जो यहाँ पे जो आइकन है दैट इज द शेडेड पार्ट, ठीक है। शेडेड में जाओगे, दिस विल शो यू कि फ्लिप हुआ है कि क्या हुआ है, ओवरलैप हुआ है कि क्या हुआ है, ठीक है। अगर ये रेड कलर का है ना, दैट मीन्स डेफिनेटली ये फ्लिप किया हुआ है, ठीक है, इसको मुझे वापस से अनफ्लिप करना है। सो व्हाट आई विल डू इज आई विल सिलेक्ट माय यूवी शेल एंड यहाँ पे लेट्स सी कहाँ पे हमें फ्लिप का ऑप्शन मिलता है, नीचे आओगे, सो दिस इज अवर फ्लिप ऑप्शन, यू में करना है कि वी में करना है, आई जस्ट फ्लिप इट एंड फ्लिप करते देखोगे ये ब्लू कलर में कन्वर्ट हो गया, दैट मीन्स प्रॉपर तरीके से अभी ये आ चुका है अपने लाइन से। अब अगर मैं अगर इसका ये एज सिलेक्ट करता हूँ, ये वाला कॉरेस्पॉन्डिंग सिलेक्ट हो रहा है, I just need to rotate it too. I just rotate it. Now if I check it again, this is the edge, this is side wall and select. Okay. Select them, shift right click, move and see edges. Now, where's that? Okay. Also, जहाँ पे भी ये purple color का दिखेगा ना blue से हटके, that means वहाँ पे overlap हो चुका है edges, जिसको हमें बाहर निकालना है. Okay. वो overlap हो रहा है. तो दैट मीन्स ये प्रॉपर तरीके से स्क्यू नहीं हुआ था, या तो ये भी शायद से फ्लिप था जिसकी वजह से इस तरीके से नीचे आ गया। सो आई विल जस्ट सिलेक्ट द फेस अगेन एंड अगेन आई विल री अप्लाई द ZX ताकि इसमें कट लग जाए एंड प्लेनर मैप ZX अप्लाई, तो वो वापस से यहाँ से हट गया एंड कहाँ गया एग्जैक्टली अपने 0-1 स्पेस में, इसको लेके आओ यहाँ पे सामने। ऑफकोर्स सी ये रेड कलर का दिखा रहा है क्योंकि हमने ये शेडेड ऑन नहीं रखा था, जिसकी वजह से हमें दिखा नहीं था एंड हमने उसको उल्टा करके इसको यहाँ पे स्टिच कर दिया था, जिसकी वजह से वो क्या हुआ था उसके नीचे चला गया था यहाँ, इसलिए पर्पल कलर का हमें दिख रहा था। ओके तो मेक श्योर कि आप इसको पहले फ्लिप कर लें, फ्लिप इट नाउ चेक इट कौन सा एज है, ये वाला डेफिनेटली नहीं है, ये वाला एज है जो कि यहाँ पे आया। ओके आई विल सिलेक्ट माय यूवी शेल, रोटेट इट लुक ओवर हियर, go to my edge, move and see, done, see, okay, this one is easy, just select it, move and see, that's done. So now if you see from all the sides, we have continuity edge, okay, major option, apna jo majority wala jo area jo hai, jo hame dikhne wala hai, wo ho gaya, but still we will have some thing that is yahan pe, see the corner wala edge. जैसे कि लाइक ये कॉर्नर वाला कौन सा ही वाला है, राइट, नाउ यू सीन द कॉर्नर, स्टिल ये कंटिन्यू नहीं होगा, सो समवेयर वी हैव टू जस्ट कॉम्प्रोमाइज, जहाँ पे हमें यूवी लगाना है। सो दिस थिंग इज स्टिल स्मॉलर एंड इट्स स्टिल बेटर देन हैविंग द सीम ओवर हियर, क्योंकि ये बहुत बड़ा जगह था जो कि आसानी से हमें दिख रहा है, ये जगह उतना हमें दिखेगा भी नहीं, क्यों ये जगह मुझे नहीं दिखेगा, बिकॉज यू हैव टू थिंक विद द एंटायर सेट, ओके
I'll just unhide the other part. See, यहाँ पे इसके ऊपर मेरे पास एक और ऑब्जेक्ट है, जिसके वजह से obviously मेरा वो जो corner वाला जो seam जो है वो hidden रहेगा, so I don't care कि वहाँ पे seam आए तो. So that's how you have to think as an entire unit. Okay, I'll just isolate the object again. Okay. Now let's address the inside parts. ये जो बाकी के जो जगह रह गया है, okay? So this is good. Okay. Now see the bottom part. ये भी जो है ना flip होके रखा हुआ है. ये क्यों flip हो रहा है पता है? Just try to understand. ऊपर से हमने जब इसको देखा, select किया and Y में project किया. This is in our positive wall. Okay. ऊपर से यहाँ पे दिख रहा है. But नीचे से जब हम देख रहे हैं ना, इसका face जो है ना इस डायरेक्शन में फेस कर रहा है, नीचे के डायरेक्शन में फेस कर रहा है, ऊपर के डायरेक्शन में. बट हमने जब प्रोजेक्ट किया उसको y डायरेक्शन में, दैट इज ऊपर के डायरेक्शन में, तो उसने अंदर का साइड में प्रोजेक्ट किया है, बाहर के साइड में. सो दैट इज व्हाई यहां पे ये फ्लिप होके रख रहा है. ठीक है, सो जस्ट सिलेक्ट रिव्यू शेल एंड यहाँ पे आके फ्लिप कर दो, सिंपल. ठीक है, चलेगा, डन. अब इसको मैं किसी के भी साथ यहाँ पे लिंक करने की जरूरत नहीं है, बिकॉज ये नीचे वाला पोर्शन है, तो आई डोंट केयर, क्योंकि वो दिखने भी नहीं वाला है. तो अगर मैं इसको छोटा भी रख दूं तो भी चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं, बट लेट्स जस्ट कीप इट द वे इट इज. ओके, अब बच्चे कुछ पार्ट ये रहा, लेट्स जस्ट सी क्या दे रहा है हमें, काइंड ऑफ ओवरलैपिंग. एनीवे आई विल जस्ट सिलेक्ट ऑल द फेसेस, नीचे वाला पार्ट सिलेक्ट कर लिया, ऊपर वाला पार्ट सिलेक्ट कर लिया, ये वाला पार्ट सिलेक्ट कर लिया, ये वाला पार्ट सिलेक्ट कर लिया, ये वाला पार्ट सिलेक्ट कर लिया. एंड नाउ व्हाट आई विल डू इज, मैं सिंगल सिंगल फेसेस में नहीं करूंगा, बिकॉज दिस इज अ बॉक्स शेप. आई कैन इजीली यूज माय ऑटोमेटिक, वेयर इज माय ऑटोमेटिक, दिस इज माय ऑटोमेटिक प्रोजेक्शन. ठीक है, जिसमें ऑलरेडी 6 सेट से कैमरा प्रोजेक्ट करके माया हमें प्रॉपर तरीके से दे देता है. जस्ट क्लिक इन द ऑटोमेटिक, सी दीज आर द 5 साइड जो कि हमने यहाँ पे लिया. नाउ यू कैन सी दीज आर ह्यूज, एज यू कैन सी दैट यहाँ पे टेक्सचर का साइज अपना काफी बड़ा है एंड यहाँ पे काफी छोटा है. ठीक है, सो द टाइनियर योर चेकर पैटर्न इज, द बेटर योर टेक्सचर विल लुक. ठीक है, सो इट डजंट मेक एनी सेंस कि हमारे बड़े वाले ऑब्जेक्ट में जहाँ पे टेक्सचर अच्छे से दिखना चाहिए वहाँ पे इतना बड़ा हो, एंड अंदर में जो पोर्शन हमें शायद ही दिखेगा वहाँ पे इतना छोटा करके मेरा. दिस इज नोन एज टेक्सचर डेंसिटी. ओके, टेक्सचर का टेक्सचर डेंसिटी. ओके, तो इसको मुझे छोटा तो करना ही है ऑब्वियसली, सो आई विल जस्ट रिड्यूस द साइज. And how do you know कि exactly इसी चक्कर के साइज में आया है? एक तो होता है just try to match it visually. I'll just keep scaling जब तक वो उसके साइज का ना हो जाए. Okay, I think it's close enough. ठीक है, या तो अगर हमें exactly same to same size चाहिए, then we have an option just below the flip. You can see get and set. ठीक है, this is our textual density. So मुझे पता है कि मुझे इसी साइज का चाहिए. So what I'll do is I'll go to my UV shell, select the UV shell, I'll get the textual density. This is 5 something. And I'll come back to our जिसमें हमें apply करना है, and इसमें जाके मैंने कर दिया set. Now it's exactly the same size in ratio to the other object. ठीक है, तो अब मैं इसको सामने लेके जाता हूँ, and इसको मैं इस तरीके से अलग अलग object में नहीं रखूंगा, because I'll try to merge the seam as much as possible. अभी सारे के सारे में ना सभी में seam से, because सभी अलग अलग parts से continuity में नहीं, so we need to stitch them together. So I'll just go to my UV shell. Just let's see, ये वाला अपना हो गया एक, इसके बाद अपने पास है this is the object. Okay, let's check on the edge, कौन सा इसके साथ match हो रहा है. हाँ, this is one, तो इसके साथ continue हो रहा है. तो UV shell में जाओ, इसको मैं कर देता हूँ rotate, check it out, ये वाला है. UV shell, या अब ये दोनों सेम जगह में है. ठीक है, UV shell सामने सामने रखते हैं इसके. देन अगेन इसके बाद जो एज जो है वो ये वाला है, तो आई गो टू माय UV shell, उसको भी यहाँ पे रख सकता हूँ. नेक्स्ट एज कौन सा है, ये वाला है. ओके, गो टू योर UV shell, सामने लेके आओ, रोटेट कर दो एंड यहाँ पे इसके दिस इज एज. ओके, अब इसको बस स्टिच करते हैं. सिलेक्ट करो, move and sewages, move and sewages, move and sewages. Now ये continuity में आ गया. अब अगर देखोगे सी इज कंटिन्यू. ओके,
नाउ इट्स कंटिन्यू, ठीक है। एंड मैंने फिर भी सिम तो कहीं पे रखना ही है, सी दिस इज द एज जहाँ पे सिम है, अब इसको भी मूव एंड सीम मत कर देना, नहीं तो वो ओवरलैप हो जाएगा, नीचे से जाके ज्वाइन हो जाएगा। कहीं पे तो हमें सिम रखनी है, तो सिम मैंने कहाँ पे रखा, ये ऊपर में इस कॉर्नर जो कि हमें दिखने भी नहीं वाला है, ठीक है। यहाँ पे भले ये कंटिन्यूटी में नहीं जा रहा है, बट हम लोग अगर दूर से देखें तो वो जगह हमें विजिबल भी नहीं होगा कहीं पे ऊपर में। सो दैट्स हाउ यू हाइड योर सिम स्ट्रिक्टली जहाँ पे तुमको हाइड करना है। अच्छा, इसको भी मैं किसी के साथ कंटिन्यू करता हूँ, क्योंकि मेरा ऊपर से नीचे नहीं, नीचे से ऊपर वाला दिख रहा है यहाँ से, ठीक है। सो व्हाट आई विल डू इस वाले एज के साथ इसको कंटिन्यू कर देता हूं। दिस इज द एज जो इसके साथ कंटिन्यू हो रहा है। आई विल जस्ट सिलेक्ट माय यूवी शेल, रोटेट इट एंड यहाँ पे लेके आओ, जस्ट सिलेक्ट द एज, मूव एंड सी वेज। नाउ इफ यू सी इस मैक योर ऑब्जेक्ट मोड में, दिस इज कंटिन्यूइंग, ओके। Just do the thing that makes sense, ठीक है। अगर मैं यहाँ से देख रहा हूँ तो ऑब्वियसली ये कंटिन्यूटी ज्यादा दिखेगा, ना कि इधर का दिख भी नहीं रहा है, ठीक है। ओके, सो इसलिए मैंने इधर का कंटिन्यूटी दे दिया। एंड द बेस्ट थिंग इज वी हैव द सेम टेक्सचर डेंसिटी, ठीक है। तो सिमिलरली इसका सेम तरीके से हम इधर का भी कर सकते हैं। मैं एक और करके दिखाता हूँ ताकि क्लियर हो जाए, एंड देन फिर मैं बाकी का नहीं कर पाऊँ। आई जस्ट सिलेक्ट ऑल ऑफ देम, मैं बोलूंगा नहीं जस्ट मैं कर रहा हूँ, ठीक है, जस्ट वॉच इट। ओके, सिलेक्ट ऑल ऑफ देम, ऑटोमेटिक मैपिंग, सिंस हमने पहले गेट लिया हुआ था टेक्सचर डेंसिटी, आई विल जस्ट सेट इट ताकि वो छोटा हो जाए। तो यहाँ पे लेके आते एंड आई विल जस्ट चेक कौन सा किसका एज है, दिस इज द एज जिसको इसके साथ होना चाहिए। यूवी शेल सिलेक्ट रोटेट, ओके, ये इधर होना चाहिए, यहाँ पे लगे रखता हूँ। एज दिस इज द वन यू वी शेल रोटेट, यहाँ पे लगे रखते। नाउ एज मूव एंड सेव एज, मूव एंड सेव एज, मूव एंड सेव एज, ओके। ये सिर्फ बाकी है, ये नीचे यहाँ पे इसके साथ नहीं रखूंगा मैं, इसको इसके साथ रखूंगा सेंटर वाले के साथ, ओके। यू वी शेल यहाँ पे लेके आओ, रोटेट, select the edge, move and see edge, and done, we are done. Okay, so that's our C. Everything looks the same. Proper time density, proper textile density. Okay, done. So let's move on to a more complex thing. This one is also challenging, hoga. So I'll just come out from our isolation mode. We are done with this part. These are easy, right? You can handle it. See, ये x-axis में है, but ये negative x में, ठीक है? Positive x में नहीं है। Positive x में ये वाला है, जो बाहर के साइड आ रहा है, ठीक है? अगर इसको सिलेक्ट करो, इसका x इधर है, इस साइड फेस कर रहा है। तो अगर मैं इसको x में कर भी दूंगा ना, then also यहाँ पे वो red आने के chances है, because वो flip हो जाएगा उसपे। So we just have to unflip it. Let's try. UV, planar mapping, x-axis, and apply close. You can see in our 02, obviously, see, ये red color का आया हुआ है, ठीक है, I'll go to my UV shell, select करो, UV shell को, and just flip it. Now we have the blue color, ठीक है, so the blue color indicates your UV is good, ठीक है, good to go. The red color indicates your UVs are flipped. The purple color indicates that your UVs are somehow overlapping each other, okay. So I'll just select the object UV planner and done. Okay, see proper tarike se aa raha hai, but maintain the textile density. As you can see, ki iska textile density, I think it's coming out nice. Same hai. Okay, it's the same. Fine. So this is again z axis and this is also z axis. So dono ko select karke UV and planner mapping. Z-axis apply close. Now one of them will be flipped out because एक positive z में है, एक negative z में है, obviously. And also क्योंकि overlap कर रहा है, इसलिए purple color का दिखा रहा है, ठीक है? So I'll just select and देखो बाहर निकल के देखो. जहाँ पे भी overlap होगा ना दो, बीच में देखो purple color दिखा रहा है. जो UV सही है, that is blue. Again, these are the three colors that you have to take care of mainly, ठीक है? और भी बहुत सारे colorful दिखाते हैं माया, but उसपे जाने की जरूरत नहीं है. So this is the blue is good.
the purple is overlapping and the red one is that we need to flip it. Okay. Okay. I'll just flip it and I'll just flip it. Done. Now if you select the object and this one also, so these are done now. So from my isolation mode, select all of them. See, all of them have nice textures and all. The textile density is nice. Okay. Okay, let's move on. Ab aate hai is pe. This is little bit complex, so I'll just isolate this one. Okay, इसको कैसे करके करेंगे देखो. हालत देखो इसका, यहाँ पर अलग ही कलर दिखा रहा है. ब्लू तो है ही नहीं, ओनली वन आई थिंक. ठीक है, पर्पल, डार्क पर्पल एंड रेड एंड ऑरेंज, पता नहीं कितने कलर दिखा रहे. एनी वे, सो जस्ट इग्नोर ऑल दोस कलर थिंग्स. आई विल जस्ट टर्न ऑफ माई चेकर, बिकॉज चेकर के साथ क्या होता है ना, हम फेस यहाँ पे सिलेक्ट करते हैं बट स्टिल थोड़ा सा आइडेंटिफाई करने में मुश्किल हो जाता है कोई फेस अगर रह गया हो सेंटर में, बिकॉज चेकर ऑन है. आई जस्ट टर्न ऑफ माई चेकर जिससे मैं आसानी से देख सकूँ सिलेक्ट हो रहा है कि नहीं. ओके, तो मैं सेंटर से क्या करूंगा ना, चार सिलेक्ट कर लेता हूँ ताकि मेरा चारों तरफ से इक्वली मैं ग्रो कर सकूँ अपने सिलेक्शन. सेंटर का चार सिलेक्ट कर लिया, कंट्रोल राइट क्लिक, ग्रो सिलेक्शन एंड ग्रो. सो नाउ वी आर ग्रोइंग आवर सिलेक्शन, प्रेस जी टू रिपीट द कमांड. वी आर ग्रोइंग आवर सिलेक्शन एंड टिल हियर. ओके, इस कॉर्नर तक आ गए हम, जो कि एग्जैक्टली हमें ऊपर से अगर हम देखेंगे तो मुझे कितना तक दिख रहा है, इस कॉर्नर तक ही दिख रहा है. तो इसीलिए मैंने सिर्फ उतना तक सिलेक्ट किया. Still here, I have selected. Okay. बाकी का इस एंगल से एंड इस एंगल से आके करेंगे बाद में. Okay. But for the time being, this is what we have. I think we can go one step more. यहाँ तक भी हम जा सकते हैं. I'll just do that. Grow our selection यहाँ तक. Okay. Should I? Okay. Let's try. UV, planar mapping, and definitely y-axis, apply, close. As I have applied it, मैंने अभी तक deselect नहीं किया उसको, देख सकते हो manipulator भी selected है. I'll just turn on my checker to see if the checker is fitting properly, and yes, it is. Nice, it's fitting properly. यहाँ पे कहीं पे distortion हो रहा है because वो जगह proper तरीके से open नहीं हो पा रहा है. So what we can do is bring it over here. Okay, and we'll go to my UV shell, and we can just unfold it. Unfold option मिलेगा हमें यहाँ पे. Unfold means जहाँ पे भी माया को लगेगा कि हाँ यहाँ पे थोड़ा सा stretching हो रहा है या तो यहाँ पे थोड़ा सा कम होना चाहिए, वो automatically अपने हिसाब से manage करेगा unfold करने का. जैसे यहाँ पे देखिए, just pinching. So I'll just select and go to my unfold tool. Click करके देखते हैं. Unfold. See, now it's better. Check the चेकर पैटर्न है. ठीक है, एंड ऑल्सो यहाँ पे जो भी पिंचिंग हो रहा था ऑटोमेटिकली माया ने उसको थोड़ा सा सेट कर दिया. ठीक है, सो दिस इज द अनफोल्ड पैटर्न. ओके, डन. सो लेट्स से आई एम हैप्पी विद दिस वन. एग्जैक्टली सेम टू सेम चेकर तो मेंटेन करना बहुत ही मुश्किल है, सो जितना ज्यादा प्रॉपर हो सके उतने